माय फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं कीबोर्ड की, जो हम अपने लैपटॉप के लिए लाए हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इसका प्राइस वाइज हम आपको दिखा दें। कीबोर्ड लिखा है क्वालकॉम का फ्रेंड्स, जैसा सेम ब्रांड है वैसे ही है। इस साइड इसका प्राइस लिखा है जो 350 रुपये 350 रुपीज़ है इंडियन रुपीज़ में। देखिए फ्रेंड्स, इधर सब वही सब क्वालकॉम वलकॉम लिखा है, मतलब उसी की इंफॉर्मेशन लिखी है। तो फ्रेंड्स ये है कीबोर्ड, इसके साथ और कोई डॉक्यूमेंट नहीं दिए गए, सिर्फ कीबोर्ड दिया गया है। तो फ्रेंड्स आप कीबोर्ड देख सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स, अगर ज़्यादा लोग देखते हो तो मेरी वीडियो ये कमेंट करके बताइएगा, ये जो बटन्स हैं 5 बटन्स, ये रेड कलर के ही क्यों होते हैं। फ्रेंड्स देखिए, मैं इसका वायर में आपको दिखा दूँ कितना बड़ा है। इसके पहले मैं रैपर अलग करता हूँ और फ्रेंड्स इसको मैं करता हूँ ये सुई सुई। फ्रेंड्स ये कम से कम 1.5 मीटर का वायर है फ्रेंड्स, जो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसका मैं यूज़ करके बताऊंगा कैसा है। तो इसी के साथ वीडियो का एंडिंग करते हैं। थैंक यू।